16 साल के लड़के ने अपनी माँ से कहा, माँ मेरे 18वें जन्मदिन पर मुझे क्या गिफ्ट दोगी? तो उस लड़के की माँ ने कहा, जब तेरा 18वां जन्मदिन आएगा तो अलमारी में देख लेना, उसमें ही तुम्हारा गिफ्ट रहेगा। कुछ दिन बाद लड़का बीमार हो गया। जांच के बाद डॉक्टर ने लड़के के माता पिता से कहा कि इसके दिल में छेद है, अब यह 2 महीने से ज्यादा नहीं जी पाएगा। 2 साल बाद लड़का ठीक होकर घर आया तो उसे पता चला कि उसकी माँ अब नहीं रही। वह तुरंत जाकर अलमारी खोला और देखा कि अलमारी में एक गिफ्ट रखा था। उसने जल्दी से गिफ्ट खोला तो उसमें एक चिट्ठी थी। उस चिट्ठी में लिखा था, मेरे जिगर के टुकड़े, अगर तू ये पढ़ रहा है तो तू बिल्कुल ठीक होगा। तुम्हें याद है जब तू बीमार था तब हम तुम्हें अस्पताल ले गए थे? डॉक्टर ने कहा था कि तेरे दिल में छेद है। उस दिन मैं बहुत रोई और फैसला किया कि मैं अपना दिल तुम्हें दूंगी। याद है एक दिन तुमने पूछा, मम्मी मेरे 18वें जन्मदिन पर क्या गिफ्ट दोगी? तो बेटा मैं अपना दिल दे रही हूँ, इसे हमेशा संभाल कर रखना। हैप्पी बर्थडे बेटा। दोस्तों, एक माँ इसलिए मर गई ताकि उसका बेटा जी सके। दुनिया में माँ से बड़ा दिल किसी का नहीं। माँ के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में लव यू माँ जरूर लिखें।